अस्सलामुअलैकुम मेरे भाइयों और मेरी बहनों। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। और जो भाई हमारे बर्ड शौक पे नए हैं चैनल में, वो हमारे बर्ड शौक को लाजमी सब्सक्राइब करें ताकि आपको नई नई अपडेट्स वगैरह देते रहें और अच्छी अच्छी वीडियो भी आपको बना के दिखाएं। और आज हम आपको मार्केट के हवाले से अपडेट देंगे और मार्केट चलते हैं, उधर जाके दिखाते हैं बर्ड के क्या प्राइस वगैरह है और मार्केट में क्या क्या आया हुआ है। चले चलते हैं मार्केट की तरफ। आपको लेके चलते कबूतर की मंडियाँ देखें आप।
बादशाह खोल के दिखा सकते हैं। अब इनको डालते हैं दाना। चेक करें माशाल्लाह कितने शौक से खा रहे हैं दाना। आपको दिखाते हैं हमारे असीलों ने भी बच्चे निकाल लिए। देखिए असीलों के बच्चे निकल आए। और आज हम ये मुर्गी लेके आए थे मंडी से। चेक करें माशाल्लाह, चेक करें। और यहाँ पे हमारे डायमंड है, और यहाँ हमारे तोते। और हमारे शरादी के बच्चे काले वाले माशाल्लाह कितने अच्छे पाल हैं। और यहाँ पे ब्राउन शरादी का बच्चा, और यहाँ ग्रे के अंडे आए हुए हैं माशाल्लाह। यहाँ पे हमारा ब्लैक के बच्चे माशाल्लाह चेक करें, ग्रे वाला बहुत ही खूबसूरत है। अब ऊपर लेके आता है मुर्गा, देखते हैं मुर्गा क्या करता है।
करता हूँ आप सबको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी, और जो भाई हमारे चैनल में नए हैं वो इस बर्ड शॉक को लाजमी सब्सक्राइब कर दें, ताकि आपको आने वाले वक्तों में अच्छी अच्छी वीडियो बना के दिखा सकें और अच्छी अच्छी अपडेट भी दे सकें। और जिस तरह आज हम मंडी से मुर्गी लेके आए हैं और बर्ड के बारे भी बताया हर चीज़, तो उस तरह आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट लाजमी किया करें, ताकि आपको न्यू अपडेट मिलती रहे। और अब आप हमें दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।